switch it up like bam. Oh, he's hit this one, Miles. Great shot. Oh, it's a biggie. Hello and welcome to the Stump Mic, your one source for all the chatter on 22 yards and beyond. Well, there is a World Cup going on. अभी ये पता नहीं वो क्रिकेट का है, स्विमिंग का है, पैरासेलिंग का है, किस चीज का वर्ल्ड कप चल रहा है, बट एक वर्ल्ड कप तो चल रहा है एंड वी हैव टू वीक्स इनटू इट. सो दिस वीडियो विल टेल यू अबाउट द टॉप फाइव थिंग्स दैट वी हैव लर्नड फ्रॉम दिस वर्ल्ड कप सो फार. टू डिस्कस द सेम विद मी इज माय फ्रेंड पारितोष. हाय पारी. हाय दुजू, हाउ आर यू? लॉन्ग टाइम मैन, लॉन्ग टाइम. हाउ यू बीन? आई एम गुड. पारी, is this a cricket World Cup or is this a competition on which match gets to see the most amount of rainfall, which team can win the toss and swim first, which team chooses to boat first? So chal kya raha hai, itne washouts ho rahe hain yaar. The other day I was listening to Faf du Plessis and wo camera pe aake pata nahi kya keh raha hai ki bhai acha hua washout ho gaya, kyunki agar chhota match hota to Andre Russell to nipta deta. So people are now starting to overthink and strategize ki rain ke saath kaise hum perform kare, kya rain hamare liye achhi hai ya curtailed match acha hai. So lot of thinking going on now. Pehli baat kit yaar, England mein is time mein matches schedule karna jab pata hai barish hogi, pata hai abhi wahan pe World Cup schedule karna stupid hai yaar. Ek reserve day hona chahiye tha simply. They should know ki early part of summer mein barish expected hai. In fact, England mein toh, we have heard ki unpredictable weather hota hai. You can expect rains any day. All of a sudden, sunny se barish shuru ho jati hai, but still. Moving on from the wet part that the World Cup has been so far. These are the five things that we have learned about the World Cup. So, World Cup ka apna ek alag thriller mystery chal raha tha. Har do din ke baad naye suspenses khul rahe the. We are talking about the AB de Villiers fiasco that happened. So, apparently, yeah, AB de Villiers ne Faf du Plessis ko कॉल किया वर्ल्ड कप स्क्वाड अनाउंस होने से एक दिन पहले. जस्ट बेयर इन माइंड वो एक साल से रिटायर्ड है. उसने लंबा थोड़ा सा प्रोपेगेंडा वाला वीडियो बनाया था कि थक गया हूं, आई हैव रन आउट ऑफ गैस, और वर्ल्ड कप सिलेक्शन से एक दिन पहले रात को फोन करते हैं, भाई मुझे प्लीज खिला लो. इटली मतलब जब साउथ अफ्रीका हारने लग गया तो पीपल स्टार्टेड फाइंडिंग अ वे कि कैसे ब्लेम फिक्स करें. तो ऑल ऑफ अ सडन ये बात लीक हो गई कि एबी डी विलियर्स जो है भाई. Even South Africa के support staff में किसी ने कहा था कि यार हम मैच हारे नहीं होते तो कोई AB de Villiers का नाम नहीं लेता. अब all of a sudden हम तीन games हार गए हैं तो AB de Villiers is the only like solution to win the World Cup. So not fair. This situation could have very easily been managed before this situation arrived. अगर ABD को खेलना था तो at least 6 महीने पहले से उसको communicate कर देना चाहिए. He would have been reintegrated into the system. But ऐसा हुआ नहीं. It's like another Bollywood movie, यार. Plane भाग रहा है and you are at airport trying to catch up the flight. Yeah. अब तो चाहे AB de Villiers आ जाए, जब Jack Collins retirement से वापस आ जाए, अब तो मुझे frankly आपसे कह के आसार थोड़े से कम लग रहे हैं semi-finals में qualify करने के लिए. So we did not know that World Cup is licensing as a fancy dress event as well. Some of the people confused it from the Met Gala. Some of the news, Indian media, they just wanted to talk about something because India ke matches to ho nahi rahe the, to kiske bare mein baat kare. The biggest story coming out of the World Cup for India before even India started playing was MS Dhoni ke gloves pe symbol kya hai. डिस्कशन नहीं हुआ था, डिबेट नहीं हुआ था, जितना MS Dhoni के ग्लव्स के सिंगल सिंबल की बात होगी. मसाला चाहिए यार कोई तो. अब मीटिंग होती है, बोर्ड मीटिंग्स होती है बड़े बड़े न्यूज़पेपर वालों की, तो एक बंदा मसाला लेके आता है तो उसको क्यों ना फैलाएं यार. उनको भी तो बिजनेस करना है ना कि नहीं करना. नेशनल डिबेट कर रहा है कि हमको वर्ल्ड कप छोड़ के वापस आ जाए. तो वर्ल्ड कप छोड़ के आ जाए, इट इज एन इंसल्ट टू आवर आर्मी. तो व्हाट हैपेंड वाज MS Dhoni had a symbol of balidan imprinted on his glove because he associates with the army a lot. He holds a rank in the Indian army as well, so probably it was his way of paying respect to the soldiers, paying respect to the armed forces. But apparently it was against the ICC regulations ke tum aisa kuch religious ya military related nahi kar sakte, nahi laga sakte apne kisi bhi apparel pe, kisi bhi kit wagera pe. And MS Dhoni did not complain at all. Usne agle match mein naye face gloves pehen liye. But MS Dhoni ko farak nahi padta, se koi matlab nahi hai humko debate ka topic. Koi matlab nahi bhai humko debate ka topic. Once World Cup start हो गया, no one started talking about it. ये भी AB de Villiers वाली चीज की तरह ही है कि कुछ और आ गया तो ये पीछे छोड़ देंगे. It was just useless controversy.
रूल्स हैं तो रख लो रूल्स, क्या इंडियन आर्मी को वहां जाके क्या सपोर्ट करना, देयर फॉर अ रीजन, तो इसमें तो मतलब कोई डिबेट ही नहीं है। तो अगर हां राइट राइट, वैसे तुम चप्पल पहन के खेलने चले जाओगे तो फुटबॉल तो कोई थोड़ी देगा यार, रूल्स हैं तो रूल्स हैं, तुम कुर्ते पजामे में खेलने पहुंच जाओ अपनी जर्सी मत पहनो, मतलब देयर इज नो स्टॉपिंग एनीवेयर। बट वी रिकमेंड एंड एनकरेज, अगर किसी प्लेयर को स्टंप माइक का लोगो पहन के खेलना है तो आई थिंक इट्स विद इन द रूल्स एंड वी अलाउ इट, लाइक वी आर टोटली इन फॉर इट, वी डोंट रिप्रेजेंट मिलिट्री आइदर, सो या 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 यू कैन टोटली डू इट, या कोहली यू आर लिसनिंग आई होप। सो अब तक के दो हफ्तों में सारी टीम्स मैचेस खेल चुकी हैं, सब सारी टीम्स अपनी बैटिंग डिस्प्ले कर चुकी हैं, बट हर चीज में कॉमन चीज कॉमन बात ये दिखती है कि दो से तीन स्टार प्लेयर्स हैं, सुपरस्टार प्लेयर्स हैं, बाकी एक सपोर्टिंग कास्ट है अपार्ट फ्रॉम इंग्लैंड, अपार्ट फ्रॉम इंग्लैंड। इफ यू लुक अबाउट लुक एट इंडिया, रोहित शर्मा, एमएस धोनी और विराट कोहली आर द थ्री की स्टेक होल्डर्स ऑफ द लाइन, उसके अलावा बाकी सब सपोर्ट कास्ट में आते हैं। ऑस्ट्रेलिया में तो वॉर्नर, फिंच, स्मिथ, इसके अलावा बाकी सब सपोर्ट कास्ट है। साउथ अफ्रीका में तुम्हारा डुप्लेसी हो गया, डिकॉक हो गया, बाकी सब सपोर्टिंग। इंग्लैंड की अगर बात करें, नंबर एक से नंबर सात तक गेम ब्रेकर्स भरे हो, दे फाइल्ड ऑन 387 विदाउट ब्रेकिंग अ स्वेट, राइट फ्रॉम द टॉप ऑर्डर टू नंबर सेवन, दे हैव जेन्युइन सुपरस्टार्स। तो इंग्लैंड लाइनअप एकदम ऐसे एवेंजर्स एनसेंबल वाली फील आती है देख के, सारे के सारे सुपर हीरो इधर ही भर गए हैं एक्चुअली यार, बट आई थिंक बैटिंग ही उनका स्ट्रॉन्ग परसूट है। इवेंचुअली अगर कोई चीज उन्हें टूर्नामेंट से निकाल सकती है तो उनकी बॉलिंग है, एंड पाकिस्तान के साथ भी इट वॉज विजिबल कि उनकी बॉलिंग कितना साथ देगी। जो मैच वो जीते थे उन्होंने 380 ऑड मारे थे उसमें, एंड लाइक देयर बैट्समैन हैव टू डू समथिंग लाइक दैट कंसिस्टेंटली इन एलिमिनेटर्स टू मेक श्योर कि बॉलिंग के पास बहुत अच्छा क्वेश्चन हो। इवन पाकिस्तान ने इंग्लैंड को हराया था क्योंकि उनकी बॉलिंग वीक थी, आज सेम लाइनअप ऑस्ट्रेलिया से खेल रहा है तो ऑल आउट हो गया। कहीं ना कहीं कोई टीम पिकआउट कर लेती है, स्पेशली एलिमिनेटर में इंग्लैंड का ये वीकनेस, तो बैटिंग काम नहीं आएगी उतनी। इस पूरे टूर्नामेंट में एलिमिनेटर सिर्फ दो हैं। हाँ, that's the point, that's the point, true. बैटिंग कैरी थ्रू करना is much easier. अगर चार एलिमिनेटर होते क्वार्टर फाइनल वगैरह सब सीन होता, I would have agreed to your point, मुश्किल था। लेकिन सिर्फ दो मैचेस हैं जिसमें उनकी बैटिंग क्लिक करनी है, तो हो जाएगा। विराट कोहली being an astrologer predicted in the IPL itself that the umpiring standards are shambolic. If you remember correctly, RCB lost a match by an umpiring error, एक no ball थी जो नहीं दी थी। ऐसे आपको बहुत सारे instances अब तक already देखने को मिल चुके हैं। तो this World Cup has had its fair share of controversies, umpiring errors, balls hitting the stumps and the bales not falling down. Yeah. This World Cup has not been free of controversies so far. ऑस्ट्रेलिया वेस्ट इंडीज के मैच में 6 डिसीजंस गलत दिए थे अंपायर्स ने, जिसमें से 4 तो रिवर्सल हो गए और एक क्रिस गेल को बेचारे को नो बॉल पे फील्ड मिलनी चाहिए थी, उसकी अगली बॉल पे आउट हो गया। सो अंपायरिंग डिसीजंस कॉस्ट वेस्ट इंडीज द गेम, वेस्ट इंडीज वुड हैव बीन 2 विंस आउट ऑफ 2 एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। अभी इंग्लैंड इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मैच में डेविड वॉर्नर स्मैश्ड हिज बॉल इनटू द स्टंप्स, बेल्स नहीं गिरी। तो आईसीसी इन चीजों को लेके काफी सारे काफी कटघरे में आ गई है कि काफी एलिगेशन लगाए जा रहे हैं अंपायरिंग स्टैंडर्ड्स को लेके, रिंग बेल्स को लेके। इफ यू फेस सो मेनी कंट्रोवर्सीज इन अ वर्ल्ड कप, इट इज नेवर अ गुड साइन फॉर योर इमेज। या ट्रू यार, स्पेशली क्लोज गेम्स में इट विल मैटर अ लॉट। क्रिस गेल अगर वहां खेल जाता तो वेस्ट इंडीज को 2 पॉइंट मिलते और पता नहीं वो फ्यूचर में कितना इंपैक्ट करेगा उनके सेमीफाइनल चांसेस को। सो आई थिंक मैटर करती है स्पेशली वर्ल्ड कप में छोटी छोटी चीजें। यही लोग 30 साल डाउन द लाइन सोचेंगे यार हम जीत जाते वर्ल्ड कप अगर वो बेल गिर जाती या वो बेल ना गिरती या नो बॉल दे देता। तो अब तो यार टेक्नोलॉजी भी है, अब तो मत करो। देयर इज एन इजी सॉल्यूशन टू इट, जस्ट टेक अवे द नो बॉल एस्पेक्ट फ्रॉम द हैंड ऑफ द ऑन फील्ड अंपायर। तुम्हारे पास इतनी टेक्नोलॉजी है, 50 कैमरा तुम्हारे फील्ड में होते हैं टाइम पे, जस्ट हैव अ कैमरा स्टेशन एट बोथ द पॉपिंग क्रीजेस। तो अपना टेनिस में होता है लेट बॉल पे बजर बज जाता है, फुटबॉल में टेक्नोलॉजी है, you just have to check the bloody line, uske usme itna koi high five rocket science nahi hai, keep it in the hands of the third umpire, ball hoti wo communicate karte bhai no ball the agli free hit, how difficult is it? So umpire agar no ball ko nahi dekhta hai to he probably will be able to focus more on the action that is happening in front of him, to shayad uski wahan decision making improve ho. People who are making decisions are making sure ki tradition is marrying technology,
कि भाई ऐसा ना हो कि टेक्नोलॉजी सारी इतनी ओवर रूल कर जाए, मतलब अंपायर की जरूरत ना हो, सेकंड अंपायर की जरूरत, थर्ड अंपायर की जरूरत ना हो, एंड फुल्ली अगर आउट हो कभी ऐसे भगवान करे ना हो तो इंडिया में तो बवाल हो जाएगा भाई, अभी वो तो अंपायर नहीं जा पाएगा। तो गेल के साथ हुआ है तो बच गया वो, गेल की शक्ल देखी थी तो वही देख आएगा उसको बैट से दो डिसीजंस का केस दिए थे भाई, पटने वाला था वहां पे। दिस टू वीक्स हैव क्लियरली शोन अस दैट despite all the apprehensions that we had regarding the various batting slots, India is going to be a force to be reckoned with in this World Cup. We have dominated the two oppositions that we have played so far, and we have played good oppositions. पहले दो matches में काफी अच्छे से हम लोगों ने test को clear किया है। South Africa को भी dismantled, literally dismantled South Africa. 223 पे all out हो गए थे। Jasprit Bumrah doing phenomenally well, Chahal doing phenomenally well. Australia as well, the first time they have lost a round robin match since 1996. That is the scale of that achievement. 23 साल के बाद ऑस्ट्रेलिया राउंड रॉबिन में कोई मैच आ रहा है वो इंडिया से आ रहा है। We had a lot of apprehensions पारी के नंबर 4 का क्या होगा, नंबर 6 पे क्या होगा, धोनी डिजर्व करता है कि नहीं करता है जगह, बट एवरी वन इज प्लेइंग देयर पार्ट। उस दिन पांड्या 4 पे आया, 21 बॉल पे 40-45 मार गया, मतलब इट वॉज लुकिंग वेरी गुड, बट एक थोड़ा सा शॉक लगा धवन वाला, एंड होपफुली the decision will be not to send him back, because once they send him back, he is gone for the tournament. So ideally, I think they'll wait out till England wala match. Yeah, I think with two matches done already, अच्छे मैचेस जीत गए, बांग्लादेश अफगानिस्तान श्रीलंका निपटाई देंगे, पांच मैचेस के साथ सेमीफाइनल, तो ऑलमोस्ट दे आर वर्चुअली इन सेमीफाइनल, सो दे डोंट वांट टू लूज आउट ऑन धवन फॉर द एलिमिनेटर्स आईसीसी टूर्नामेंट, ही इज अ गो टू मैन एंड इंडिया नीड्स हिम फ्रैंकली। अब इतने टाइम से रोहित धवन की पार्टनरशिप हो चुकी है कि इंडिया नीड्स हिम एट द टॉप ऑफ द ऑर्डर, एंड द टॉप 3 हैव बीन द मेन बेडरॉक ऑफ इंडियास सक्सेस सिंस द लास्ट 5-6 इयर्स आल्सो, दीस आर द पीपल हु हैव बीन डिलीवरिंग मोस्ट कंसिस्टेंटली, सो we genuinely need them to win this tournament. Other than that, some a very heartwarming fact is that our bowlers are doing really really well. Actually se to expected tha, best in the world across formats expected tha. Bhuvneshwar has been a surprise. Agar England mein Bhuvi nahi useful to kahan hoga, eventually ek match aayega jisme Bhuvi will be like Ashish Nehra wale figures, 6 for 23 and after eating a banana. पाकिस्तान के गेस्ट हो, लेट्स जेन्युइनली होप वो मैच पाकिस्तान के गेस्ट हो। गाइस दीस वर द 5 मेन टॉकिंग पॉइंट्स फ्रॉम द वर्ल्ड कप सो फार, वी विल बी ब्रिंगिंग यू सच इनसाइट, सच अमेजिंग डिटेल्ड एनालिसिस एंड ऑल आवर थॉट्स एज वी गो अलोंग इन द वर्ल्ड कप, वी विल बी कीपिंग अ क्लोज ट्रैक ऑन इट। जस्ट इफ यू लाइक द कंटेंट जस्ट स्प्रेड द वर्ड इन योर सर्कल एज़ वेल, सब्सक्राइब टू द YouTube चैनल, लाइक द फेसबुक पेज, फॉलो द ट्विटर हैंडल एंड द इंस्टाग्राम पेज एज़ वेल। Please do let us know about your top 5 moments of the World Cup so far. Please leave your suggestions as well in the comment section down below. We'll see you guys really soon.